हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आपने सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के रिगार्ड में जो टाइपिंग स्केड्यूल का नोटिफिकेशन आया है वो देख लिया होगा, और अगर नहीं देखा है तो मैं आज की वीडियो में वही आपसे शेयर करूंगा और आपसे बताऊंगा कि कैसे आपको टाइपिंग की तैयारी करनी है और वो वीडियो कहाँ मिलेगी जिससे आप अच्छे से अपने टाइपिंग की तैयारी कर पाएँ फॉर द पोस्ट ऑफ सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट एंड स्टेनोग्राफर इन ईपीएफओ। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और जानते हैं इन डेप्थ में सब कुछ आज की वीडियो में। और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना इस पोस्ट के रिगार्डिंग छोटी से छोटी अपडेट और एक हेल्पफुल गाइडलाइन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। अब देखिए गाइस, ये जो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि एनटीए के द्वारा रिलीज किया गया है विद रिस्पेक्ट टू कंडक्ट ऑफ स्टेज 2 स्किल टेस्ट ऑफ रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन 2023। ठीक है, इसमें आपका स्टेनोग्राफर और सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट का टाइपिंग स्केड्यूल बताया है। और वो कब है आपका? वो है आपका 18 और 19 नवंबर को। ठीक है गाइस, स्टेनोग्राफर अगर आप ग्रुप सी के लिए क्वालिफाई किए हैं तो आपको 18 नवंबर को टाइपिंग का एग्ज़ाम होगा, और वहीं आप सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए आपने क्वालिफाई किया है तो 19 नवंबर को आपका टाइपिंग का एग्ज़ाम होगा। ठीक है गाइज, और उसके बाद एग्जामिनेशन सिटी स्लिप जो है इंटीमेशन के लिए वो आपको 6 नवंबर से आपके पास अवेलेबल हो जाएगा, और एक्चुअल जो एडमिट कार्ड है वो 2 से 3 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड इशू होगा। ठीक है गाइज, फिर उसके बाद और अगर आपको कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जानना है तो आप एनटीए की वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं और जान सकते हैं कि क्या है लेटेस्ट अपडेट विद रिस्पेक्ट टू एनटीएस ईपीएफओ सोशल सिक्योरिटी एंड स्टेनोग्राफर एग्जाम्स। और अगर आपका कोई भी और डाउट है तो आप इन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। अब हम जान लेते हैं कि हमें स्टेनोग्राफर और आपका सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के टाइपिंग के एग्जाम के लिए कैसे तैयारी करनी है, और जो जो आपके जनरल क्वेरीज हैं वो मैं अभी रिजॉल्व कर देता हूं। सबसे पहले लोगों की क्वेरी आती है कि सर क्या बैक स्पेस अलाउड होता है? तो जी हाँ, बैक स्पेस अलाउड होता है, वो भी एन नंबर ऑफ टाइम्स। कोई लिमिट नहीं होती, आप कितनी भी बार बैक स्पेस अलाउ प्रेस कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन होता है क्या वर्ड्स हाईलाइट होते हैं? तो नहीं, आपके वर्ड्स हाईलाइट नहीं होते। ठीक है, नेक्स्ट आपका कि कंप्यूटर पे होता है टाइपिंग का पेपर या फिर स्क्रीन टू पेपर होता है? तो गाइज आपका स्क्रीन टू स्क्रीन होता है पेपर टाइपिंग का, तो ये भी याद रखना आपका स्क्रीन टू स्क्रीन होता है। नेक्स्ट आपका कई लोग डाउट करते हैं कि सर जो टाइपिंग का सॉफ्टवेयर है वो कहाँ हमें मिल सकता है एक जिससे हम डेमो प्रैक्टिस कर पाएँ? तो गाइज आपको मेरे चैनल पे उड़ी पतंग क्लासेस जिसका टेलीग्राम चैनल का नाम है वहाँ पे जाके आपको एनटीए का डेमो टाइपिंग टेस्ट सॉफ्टवेयर मिल जाएगा। अब वहाँ से उस टाइपिंग टेस्ट सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं और उसी पे प्रैक्टिस करिए। वो आपको ऑफलाइन अवेलेबल है, आप ऑफलाइन में जाके विदाउट एनी इंटरनेट अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर सकते हैं और उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। जिस हिसाब से आपका मॉड्यूल होता है टाइपिंग टेस्ट का एक्चुअल एग्जाम में, उसी का मोर और लेस सिमिलर आपका टाइपिंग टेस्ट आपका मॉड्यूल जो है उसमें भी अवेलेबल होता है, मतलब उस सॉफ्टवेयर में। नेक्स्ट आपका अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो टाइपिंग बाबा एक ऑफिशियल वेबसाइट है, वहां से जाके आप ये सब अपना टाइपिंग का एग्जाम के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी इन सब और भी क्वेरीज हैं इन टाइपिंग एग्जाम के रिगार्ड में, आप मेरे चैनल पे एक वीडियो है व्हाट आर द वेरियस क्वेरीज, जिसमें मैंने जो भी क्वेरीज होती हैं कैंडिडेट की विद रिस्पेक्ट टू एनटीएस टाइपिंग एग्जाम वो रिजॉल्व करने की कोशिश की है। अब वो वीडियो कहाँ मिलेगी वो मैं आपको अभी शो कर देता हूँ। अब आपको मेरे चैनल पे आना है उड़ी पतंग क्लासेस जिसका नाम है यूट्यूब पे, और आपको जो 4 डेज और 5 डेज पुरानी आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें मैंने ये थंबनेल और ऐसा कुछ उसका हेडलाइन लिखा है जिसमें लिखा है एक्सपेक्टेड ईपीएफओ एसएसए टाइपिंग इंस्ट्रक्शंस। गाइज ये एक स्पेकुलेशन और एक्सपेक्टेशन के आधार पे मैंने आपको कुछ गाइडलाइंस इन डेप्थ में डिस्कस की है इस वीडियो में। तो प्लीज़ इस वीडियो में जाके ज़रूर देखिए अपने टाइपिंग के एनटीए के कैसे फॉर्मेट होते हैं और क्या डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया सेलेक्ट करता है एनटीए जब वो अपना टाइपिंग का एग्जाम फॉर वेरियस रिक्रूटमेंट एग्जाम्स कंडक्ट करवाता है। तो ठीक है गाइज, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी इस वीडियो में और उस वीडियो में पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी छोटी से छोटी अपडेट सबसे पहले लाऊंगा। ठीक है गाइज, ये था आज का मेरी तरफ से वीडियो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।